क्या हुआ? तो दोस्तों आप लोग को स्वागत करते हैं आज का वीडियो में भी। देखो ये प्यारा सा, ये कभी भी मेरे आके मिलता है, मैं इसको मिठाई लेके देता हूँ ना। हाय बोलो, हाय बाय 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 बाय। तो मैं इधर ही पार्क करता हूँ हमारा घर के नीचे। आंटी लोग पूरा कपड़ा अपना सुखा के रखा है। मेरा बाइक इधर है, इसमें बैठेंगे। आज का ब्लॉग थोड़ा सा शुरू करेंगे। एंगल पता नहीं कैसा आ रहा होगा, ऐसे निकालेंगे बाहर और थोड़ा सा कॉल स्टार्ट करते हैं इसको। तो वेलकम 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 बैक टू द चैनल गाइस। दोस्तों मैं घर से निकल चुका हूँ ब्लॉग बनाने के लिए, इतना धूप में आप लोगों के लिए। और ये मेरा बाइक में ये एक नॉइज़ आ रहा है इधर से, पता नहीं क्या चीज़ है ये। मैं कल बाइक सर्विस में दिया था ना, थर्ड सर्विस में मेरा बाइक, तो उसके बाद से ये आप सुन रहे हैं ना, टेर यहाँ से आवाज़ आ रहा है। पता नहीं क्या आवाज़ है ये, तो मेरे को जाके चेक करवाना पड़ेगा शायद। देखो ऐसा आवाज़ नहीं आना चाहिए ना, अभी आ रहा है तो क्या करूँ मैं। इधर से जाता हूँ, जाके चेक करवा लेता हूँ अभी। हो मेरा दोस्त को भी एक बार चलाने के लिए दिया, देखो तुम भी आवाज़ कैसा आ रहा है करके पूछते हैं उसको। हाँ आ रहा है ना, टर टर करके। हाँ इधर से टर टर करके आ रहा है ना। वही कल परसों सर्विस में दिया था ना, पता नहीं। उधर जाके दिखा देता हूँ ना। अभी वो बोलेगा तो तुम्हारा ये है ना, इसका आवाज़ आ रहा है करके बोलेगा। ये मेरे को वो दिन बोला था, मैं आगे सकब जर का आवाज़ आ रहा था ना, बोल दे उसको ठीक करके दिखाना आपको। वही भाई उधर जाके दिखाऊंगा। कल ही तो लेकर आया था मैं, उधर चेक भी नहीं किया ना, मैं ड्यूटी में था तो जल्दी सीधा आ गया था। तो देखते हैं, जाके दिखा लेता हूँ। मेरे को लग रहा है ना चेन के इधर से नहीं आ रहा है, यहाँ से कहीं से आ रहा है वो इंजन का अंदर से आ रहा है ना, पता नहीं कहाँ कुछ वो क्या अंदर कुछ हवा जा रहा है। हवा पूरा ऐसा हो रहा है कर जैसा टर टर होता है ना, वैसा आ रहा है ना। नहीं मेरे को तो लग रहा है इधर से कहीं से आ रहा है, इधर से नहीं आ रहा है। पता नहीं कैसे, देखते हैं अभी जाकर दिखाते हैं। शोरूम इधर नज़दीकी है, आप लोग भी सुनो आवाज़ एक बार। हाँ इधर से टर करके आवाज़ आ रहा है, पता नहीं किसका आवाज़ है। मैं जाके शोरूम उधर है, जाके पूछ लेता हूँ। और दोस्तों आप लोग का क्या हाल चाल है, आप लोग कमेंट में बताइएगा। और मेरा भी सांस मस्त खुश है, बढ़िया है, और चल रहा है ज़िंदगी ऐसा ही। बहुत इरिटेट हो रहा है यार सच में, ये आवाज़ से पूरा गूंज रहा है कान में। हेलमेट के अंदर जाके ना पूरा टर हो रहा है, ऐसा तो चलाने के मन ही नहीं करता है। हेलो भाई, मैं शोरूम और ये सर्विस सेंटर पे पहुंच गया, रॉयल एनफील्ड का इधर का, और पूछते हैं इधर। वो नहीं है, नहीं कुछ आवाज़ आ रहा था, पूछना था। 8 मिनट लंच ब्रेक चल रहा है और लंच टाइम चल रहा है ना, ठीक है। तो दोस्तों इधर लंच टाइम चल रहा है, तो थोड़ी देर रुकेंगे 8 मिनट 2 बजे तक, तब तक इधर बैठेंगे, क्या होता है देखेंगे। दोस्तों बोला हूँ पर चेक कर रहे हैं भाई साहब। चलिए चलिए।
हाँ वो आ रहा है ना ट्र करके कुछ। हाँ 40 से ऊपर जाता हूँ ना, आ जाता है ऐसे। हाँ वो हाँ ये वाला। तो देखते हैं क्या बताता है भाई अभी। आपको समझ गए ना वो? सर एक साउंड टेस्ट करें। बोलेगा वो लेगा डाला ना उसके वजह से आ रहा है करके। वो आवाज़ आ रहा है इधर से कुछ। नहीं कल कब सर्विस दिया ना, पहले नहीं आ रहा था, सर्विस के बाद ही आया। मैं बोला ना समघाट से आ रहा है करके, वही बोल रहा है। उससे पहले नहीं आ रहा था तो वो उसका गलती फॉल्ट नहीं हो सकता है ना वो। समघाट और वही है ट्रीटमेंट है ना। समझ में आया, ये निकाल के फिर से आया तो टाइट करके देंगे। नहीं इसका पहले मैं कल परसों था ना, नहीं आ रहा था ये सभी डालने से। इसको और समघाट में बोल रहा हूँ, टाइट करके देता हूँ। ये समघाट ऑयल निकालने के लिए निकालता है ना समघाट। ओके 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 वेट करो अंदर, वेट करो। अभी लंच ब्रेक है, 5 मिनट्स हो जाएगा। टेक्नीशियन आने के बाद मैं बोलूँ। ठीक है, इधर ही रख दो चाबी। ठीक है, 5 तो समघाट से आ रहा है करके बोल रहा है, वो टाइट करके देता हूँ करके बोल रहा है। देखते हैं क्या है। तो चलो गाइस, ठीक है, थैंक यू शोरूम को। यहाँ का शोरूम बहुत हेल्पफुल है। ओके थैंक यू। थैंक यू। और यहाँ का सब हेल्पफुल है, तो जो नॉइज़ था शायद ठीक हो। थोड़ा बहुत तो फिर भी आ रहा है शायद। चलो गाइस, थोड़ा बहुत होता रहता है, अभी क्या करना। थोड़ा फिर भी आ रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है। वो लोग करके दिया, चलो जाएंगे आगे की तरफ। मुझे तो खाना खाना था, इतना भूख लगा था। मैं खाना भी नहीं खाया आज सुबह से। ओहो देखो कितना पुराना गाड़ी है, बहुत पहले। उधर हमारा दार्जिलिंग साइड में भी ये वाला गाड़ी बहुत चलता है ना, इधर तो देखने के लिए नहीं मिलता है। आज बहुत दिन के बाद देखने के लिए मिला, इसलिए आप लोग को भी दिखा देता हूँ करके दिखा दिया। मेरा बाइक का सर्विस तो परसों हो गया था, तो थोड़ा सा मतलब इंजन ऑयल सभी चेंज हो गया है ना, थोड़ा चलाने में मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। ओहो आज अलग ही मज़ा है भाई। मुझे लगता है कि मेरे को सोलो राइड में निकलना चाहिए। मुझे बहुत मन हो रहा है सोलो राइड में। मैं बहुत दिन से ट्राई कर रहा हूँ सोलो, एक पूरा लंबा सा सोलो राइड कर दो करके। आप लोग कमेंट करके बता दीजिए, आप लोग कमेंट करके बता दीजिए सोलो राइड करना है तो नेक्स्ट वीडियो सोलो राइड का होगा, ठीक है। बनाऊंगा सोलो राइड वीडियो, आप लोग बोले तो, नहीं तो कैजुअल जैसे बनाता हूँ ऐसे बना दूंगा। देखो गाइस, मुझे भूख लगा था और मैं ये कहाँ से निकल के आया रे ये, मुझे भूख लगा था। अरे बाइक चलाते चले मेरा भूख भी किधर चला गया पता ही नहीं चला, किधर गया वो भूख। नशा ही ऐसा है ना बाइक का। और आपको आज मोशन ब्लोअर पे देखने के लिए मिल रहा होगा ना, क्योंकि आज मैं एंटी फिल्टर्स लेके आया था, तो आपको थोड़ा वीडियो में देखने के लिए मज़ा आएगा करके एंटी फिल्टर्स भी डाला हूँ। तो आप लोग एंटी फिल्टर्स का भी मज़ा ले लिया होगा ऑलरेडी। तो गाइस दूध लेके जाएंगे,
उधर जाके चाय बना के पियेंगे मस्त सा, क्योंकि मुझे चाय पीने का बहुत मन हो रहा है ना। तो गर्मी में भी भाई साहब, गर्मी में इधर रखेंगे इसको। लो भाई बेंगलोर में फाइनली बारिश हो गया। दिन में इतना ज़्यादा धूप था ना, देखो देखो कितना बारिश हो रहा है। ओ दिख रहा है पूरा, बहुत बड़ा बारिश हो रहा है गाइस, बारिश हो रहा है। देखो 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 इधर देखो, अरे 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 बहुत तेज हवा भी चल रहा है। फाइनली बारिश हो रहा है। देखो देखो कितना खुश है, नंगा होके घूम रहा है इधर, नंगा होके देखो नंगा होके घूम रहा है। बारिश बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अभी गर्मी कम हो जाएगा ना। ये क्या कर रहा है भाई, क्या कर रहे हो भाई तो इधर? लो भाई लो लो, हम लोग पूरा ये बारिश में बैठ के भी अभी थोड़ा आगे जाएंगे। इधर से थोड़ा कमनली के लिए निकल चुके हैं हम लोग, सब लोग जा रहा है, क्योंकि किसके लिए जा रहा है आप लोगों को वहीं जाके बताऊंगा। तो अभी नहीं बताएंगे, वहीं जाके बताएंगे। तो ये चाय पीने के लिए वहाँ से यहाँ, मैं आया चाय पिलाने के लिए वहाँ से यहाँ। मैं आया चाय पीने के लिए 15 किलोमीटर दूर से वहाँ से, और वो आया 12 किलोमीटर दूर से। अभी जाएंगे चाय पियेंगे। हेलो भाई, बारिश होके इतना कम हो गया ना गर्मी, क्या मज़ेदार वेदर हुआ है ना भाई साहब। ऐसा ही होना है भाई साहब, कल से थोड़ा गर्मी कम हो जाएगा। आज बहुत ज़्यादा बारिश हो गया ना, आप लोग देख लिया ना, बहुत ज़्यादा बारिश हो गया। ऑलमोस्ट 1-2 घंटा उतना ही बारिश हो रहा था। तो अभी बारिश होने के बाद थोड़ा बाहर निकल रहे हैं हम लोग। थोड़ा क्या बोलता है वो, ठंडी हवा आ रहा है ना, वाह हवा मज़ेदार। देखो गाइस, अभी हम लोग कमनली में मोमोज कुछ खाने के लिए आए हैं। अभी मेरा देखिए, मेरा मोमोज आ गया, क्या बता भाभी के नहीं आए, ये लड़का लगे भी आ गया, क्योंकि जल्दी वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि अभी थोड़ी देर में नहीं दिखेगा। ये वाला आप देख रहे हैं ना, 2 सेकंड के अंदर खाली हो जाएगा। जल्दी वीडियो बना के उसके बाद साथ में खाएंगे। मैं तो वेट करूँगा, तब तक के लिए उसका वीडियो बना लेता हूँ। चलो देखो मोमो। हाँ अगाडि राखौँ, अगाडि यहाँ नराखौँ। लो गाइस, हम लोग मोमोज खा के निकल चुके हैं। तो हम लोग निकल चुके हैं चाय पीने के लिए। तो मैं जहाँ पे जा रहा हूँ ना, तो वहाँ का मैं यहाँ ले इधर आ चुके हैं। आप लोग भी दिखाते हैं, उधर मस्त चाय मिलता है ना, बढ़िया सा चाय मिलता है, 1 नंबर वाला। लो भाई लोग, मैं 15-16 किलोमीटर दूर से चाय पीने के लिए इधर आया है। देखो चाय मस्त मिलता है। मेरा फेवरेट जफरानी है, 3-4 साल से वही खा के आ रहा हूँ भाई। मैं आज मैं लास्ट टाइम कौन सा चाय पिया था ना, ये मैं बात करता था एक रेगुलर जफरानी, छोटा जफरानी दे दो, स्पेशल मसाला चाहिए एक सुपर मीडियम की, स्मॉल स्पेशल मसाला। तो मेरे को यही अच्छा, लास्ट टाइम में मैं ये पिया था, बहुत बढ़िया था। और इधर ना आज थोड़ा बारिश हो के कारण थोड़ा शायद कम हुआ होगा, नहीं तो इधर पूरा ये पूरा एकदम पूरा भीड़ रहता है चाय पीने के लिए ना इधर। गाइस, आज के शाम कमनली के चाय के नाम चीयर्स। मैं पी रहा हूँ मसाला चाय, बहुत बढ़िया है, 1 नंबर का चाय है, पी लो गाइस। वो चाय नहीं पीता है ना, उसको भी पिला रहा है, बहन को भी। और आप लोग को एक बात बताना भूल गया, ये मैं जो चाय पी रहा हूँ ना, ये 50 रुपीज़ का है, ये मीडियम वाला है, मसाला चाय 50 रुपीज़ का है। और जो ये छोटा वाला में पी रहा है ना, ये स्मॉल है, ये स्मॉल है 30 रुपीज़ का, 40 रुपीज़ का है, पर 1 नंबर स्वाद मस्त है। आप लोगों को गोप्रो में अच्छा नहीं दिखा हो तो आप लोग चेक कर सकते हो, इधर कमनली में ये चाय टाइम्स करके है। अभी चाय पिया, हमारे लड़का लोग सभी लोग इधर बैठ के क्या बातें कर रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है। कभी घुसा लो भाई साहब अंदर, क्या बात चल रहा है।
मोमो होता है ना बड़ा बड़ा। मोमोज खा के मोमोज के बात हो रहा है अभी। लो भाई लोग बाय बाय, सब लोग को बाय बाय बोलते हैं, मिलते हैं फिर से, बाय बाय। ओके तो अकेला है तो सीधा घर लाके वेट चला जाएगा। हम शादीशुदा वाले थोड़ा बीवी को घुमाना पड़ेगा। चलो चलो भाई घुमा घुमा, ऐसा ही है भाई, इसीलिए बोलता हूँ शादी कर लो जल्दी। ओके बाय बाय। ओके ओके। तो भाई लोग अभी मैं सीधा यहाँ से घर की तरफ निकलता हूँ, क्योंकि मेरा घर यहाँ से दूर है ना। मैं चाय पीने के लिए कितना 15 किलोमीटर दूर से आया हूँ। आप लोगों को पता है, कैन यू बिलीव। चलो निकलते हैं अभी घर के और आज का दिन भी ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया अभी। पूरा एंड होने जा रहा है। मतलब अभी घर जाके आराम से वीडियो एडिट करूँगा। ये जो बना रहा हूँ ना, ये एडिट करके आराम से सो जाऊँगा और कल अपलोड में डाल दूँगा और आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा। ये दुबई जैसा लगता है, मतलब पूरा बाहर का कंट्री जैसा लगता है ना। मुझे अच्छा लगता है यहाँ पर। तो चलो गाइस, आज का वीडियो शायद यहीं इन करते हैं, क्योंकि आगे जाके भी गोप्रो तो आंधा ही होगा। ओहो हो, क्या लाइटनिंग हुआ ना, आप लोग ने देखा क्या? तो वीडियो में क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, और कमेंट करके बता देना गाइस। बहुत दिन के बाद वीडियो बनाया हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा बिजी था ना, तो इसलिए ट्राई करूँगा गाइस हफ्ते में एक वीडियो बनाने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना और शेयर भी कर देना, ठीक है गाइस। तो मिलते हैं किसी और एक वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, सी यू गाइस, टेक केयर, हैव अ गुड डे, गुड नाइट गाइस, बाय।